हेलो दोस्तों, ओम नमः शिवाय। तो स्वागत है आपका आदि गैलेक्सी UK05 में। और फिर से एक बार नवंबर स्टार्टिंग का ये 2025 का बैच है। और जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि बीच में 5-6 दिन मैराथन हो गई थी, उस चक्कर में यात्रा नहीं चल पाई। तो जो हमारे सर लोग आए हैं, पुणे से आए हैं, सर लोग से भी आपको मिलाते हैं और बड़े भाई से लेते हैं अलविदा। अब मिलते हैं, कल नाइट हमारी यहीं है। तो दोस्तों वीडियो में बने रहो और सर लोगों से बताते हैं। तो ये ओम नमः शिवाय मैम। तो सर ओम नमः शिवाय। ओम नमः शिवाय। कैसी रही जनरी? बढ़िया, वहाँ से यहाँ तक की घर से एकदम बढ़िया। तो तैयार है यात्रा के लिए? ओम नमः शिवाय। चलो तो ठीक है मैम। ओके, ओम नमः शिवाय। बोलो शंकर भगवान की जय। हर हर महादेव। तो दोस्तों हम निकल चुके हैं कैलाश दर्शन के लिए। महादेव बुला रहे हैं सर लोगों को दर्शन के लिए। कितने दिन के है ये? जाओ, ये वाला क्या हुआ इसको? नहीं, ये भी चलता है। थक गया बैठना है। थक गया है? कितना दिन के है? 15-20 दिन के है। गुड। और ये लेफ्ट में जा रहा है दारमा वैली और हमने जाना है व्यास वैली। तो हम चल गए व्यास वैली की तरफ। कैसे नज़ारे हैं रास्ते के आपको दिखाते रहेंगे, तो वीडियो को वॉच कीजिए। तो दोस्तों हम लोग पहुंच चुके हैं पांगला। यहाँ पर करेंगे ब्रेकफास्ट। और जैसे कि आप लोग देख रहे हैं गाड़ी हमारी खाली है, क्योंकि सर लोगों ने मांगा था पर्सनल पैकेज। बोला कोई डिस्टर्बमेंट नहीं चाहिए गाड़ी में बिल्कुल भी। तो हमारा नाश्ता लग चुका है और ये है नाश्ते में पराठा, रायता, दही, सब्जी, दाल और ये हमारी फेमस चटनी। सर ये जरूर ट्राई करना। तो एक बाइट लेके बताओ सर इसका कैसा है? हाँ था ओके। तो सर ने ओके कर दिया है। और ये हमारे बड़े भाई लजदा। पांगला में आना तो लजदा का नाश्ता खाना जरूर है, खाना। फाइनली हम ब्रेकफास्ट करके निकल चुके हैं। कैसा था ब्रेकफास्ट सर? एकदम बढ़िया, बढ़िया टेस्ट। गर्मा गर्म मैगी, गर्मा गर्म नाश्ता, एकदम बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो अब चलते हैं। अब रास्ते में अगर कहीं रुके तो ठीक, नहीं तो अगला स्टॉप जहाँ तक है छैलेग होगा, वहीं परमिट चेक कराएंगे। ओम नमः शिवाय।
पहुंच चुके हैं छालेक टॉप। यहाँ पर कराएंगे अपना परमिट चेक। जैसे कि आप लोगों को पता है यहाँ पर वीडियो शूट नहीं करने देते क्योंकि आर्मी का एरिया है और मैं भी नहीं चाहता हूँ कि हमारी देश की आर्मी की जानकारी बाहर जाए। तो जहाँ पर पॉसिबल है वहाँ तक ही मैं कैमरा ऑन रखूँगा, उसके बाद ऑफ कर दूँगा। ये क्वार्टर्स है क्या आर्मी की? हाँ सर। खाली खाली है, नहीं दिख रही से। कैलाश के लिए निकलेंगे और वेदर भी थोड़ा ख़राब हो गया है, देख रहे हैं जैसे आप। सब लोगों ने मैम लोगों ने भी जैकेट डाल लिया है। ठंडा हो रहा है मैम? यस, थोड़ा ठंडा हो रहा है, जैकेट डालना ज़रूरी है यार। यस, दिखाते हैं आपको कैसा हो रहा है। ये देखो दोस्तों, हल्की हल्की बारिश की छींटें। लग रहा है शायद ऊपर बर्फ ना पड़ जाए आज। फाइनली पहुंच चुके हम लोग ऊटी विलेज। यहाँ कराएंगे अपनी एंट्री, इनर परमिट चेक और चल देंगे फिर आगे आदि कैलाश के लिए। और मौसम भी गड़बड़ हो गया है, बर्फ़ जहाँ तक मुझे लगता है 95% चांस है कि आदि कैलाश में बर्फ़ गिरते हुए मिले। बर्फ गिरने लगी है, देख रहे हैं आप, हल्की हल्की उड़ के आ रही है। मेरे को लग रहा है शायद ऊपर पहुंचते ही जोर से हो सकता है इसमें, तो मज़ा आ जाएगा वीडियो में, चार चांद लग जाएंगे। दोस्तों आज गणेश पर्वत पूरा बर्फ से ढका हुआ है, कोहरे की वजह से पूरे दर्शन ना हो पाए। अद्भुत नज़ारा हो रखा है इस बार बर्फ के कारण। डिमांड भी थी लोगों की बर्फ कब पड़ेगी। दीजिए दोस्तों, पड़ चुकी है बर्फ। दोस्तों गुड न्यूज़ है, हम लोग लेके जा रहे हैं पार्वती सरोवर ऊपर गाड़ी। ये बहुत अच्छा हो गया है, एक प्लस पॉइंट रहा, थोड़ा टाइम भी बच जाएगा और बहुत जल्दी दर्शन हो जाएगा। वेदर भी खराब हो रहा है, मजा आ गया। तो सर आप लोग बहुत लकी हो। नहीं तो यहाँ रुकते थे क्या सर? हाँ, यहाँ से सर पैदल जाना पड़ता था, यहाँ से घोड़ा होता करना पड़ता था।
हम जाएंगे ऊपर ही गाड़ी लेके। मजा आ गया। और कुछ इस तरीके से हमारे आदि कैलाश के दर्शन हो रहे हैं। बर्फ की वजह से क्लियर नहीं है, ऊपर से दिखाएंगे आपको। ये हमारा त्रिशूल मंदिर। तो फाइनली हम लोग पहुंच चुके हैं आदि कैलाश। कैसा लग रहा है सर वेदर यहाँ का? क्या इधर बढ़िया है, बहुत बढ़िया है एकदम। कुछ बोलने को ये भी नहीं है, वर्ड्स नहीं है। सामने नतमस्तक। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो रेडी हो गए सर, जैकेट ग्लव्स लगा के। और ये सामने है पार्वती मंदिर, अभी लेके चलते हैं आपको। और ऊपर कैलाश में तो क्लाउड हो चुका है, फिर भी देखो हटा तो कुछ ना कुछ वीडियो शूट करेंगे जरूर। ओम नमः शिवाय दोस्तों। तो फाइनली हम लोग दर्शन कर रहे हैं पार्वती मंदिर और उसके पीछे आदि कैलाश। तो वेदर भी ख़राब हो गया, स्नो भी हो रही है, आपको मेरे पीछे दिख रही होगी थोड़ी बहुत स्नो गिरती हुए। और इस बार प्लस पॉइंट रहा, और आज कपाट बंद भी हो रहे हैं मंदिर के। तो लास्ट दिन था तो सभी को गाड़ी भी ऊपर आने दी है, तो हमारे लिए प्लस पॉइंट रहा। इससे हमारा टाइम भी बच गया लगभग 3 से 3.5 घंटे। तो दिखाते हैं आपको कैसा मौसम है इस समय। और कुछ ही टाइम में बर्फ़ भी होने वाली, मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है। ये हमारे आर्मी के जवान भजन कीर्तन करते हुए। नंदी महाराज के कान में लोग अपनी विशेष बोलते हुए। ये लेक दोस्तों मेरे पीछे है लेक, और आप लोग देख रहे हैं बर्फ भी गिरने लग गई है, देखिए। तो बहुत ही बढ़िया मौसम यहाँ पर हो रखा है, सुंदर औसम जिसे बोलते हैं। और पीछे लेक का व्यू, और इधर आदि कैलाश जहाँ महादेव बसते हैं। बहुत ही सुंदर मौसम यहाँ पर हो रखा है, और सबसे अच्छी बात ये ऊपर गाड़ी लाने दी और बर्फ़बारी भी देखने को मिल चुकी है। तो इस बार लगभग मेरे ख्याल से 3-4 वीडियो जो मैंने शूट करी है उनमें मैक्सिमम बर्फ़ मिली है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो लास्ट में ज़रूर बताना है, और लास्ट तक वीडियो को वॉच भी करना है। और अभी वापसी में आपको जो चीज़ें छूट गई वो सारी विजिट कराऊंगा। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। तो दोस्तों ये है माता पार्वती सरोवर, और ये भी थोड़ा थोड़ा जमने लग गया है अब। और ये है आदि कैलाश बर्फानी, ये सामने। अगर थोड़ा क्लाउड हटा तो आपको दर्शन कराएंगे। तो दोस्तों बर्फ आने लग गई ज़्यादा, अब हमने डाउन होना पड़ेगा जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। और अगर टाइम से डाउन नहीं हुए
तो हो सकता है कि यहीं स्टे भी करना पड़ सकता है क्योंकि रोड ब्लॉक हो जाते हैं बर्फ़ के कारण। तो दोस्तों निकलते हैं। दोस्तों आप लोग देख सकते हो बर्फ़ इतनी ज़्यादा होने लग गई है कि गाड़ी के अंदर शीशे लगाने के बाद भी आ रही, थोड़ा सा खुला है शीशा फिर भी देखो इतने शीशे से। और ये देखिए ये देखिए इतने छोटे से शीशे से कितनी जाती बात। ये देखिए कर सकती तू नहीं ली होतीस वो घेऊन ये ना 1 मिनट आ सकता हूँ क्या? हाँ सर। पानी का बोतल रह गया उधर, हाँ हाँ लेके आता हूँ। तो फाइनली दर्शन हो चुके हैं, अब चलते हैं। अभी ठंडे के लिए गर्म पानी पी रहे हैं, बहुत ठंडा है। तो सर हैप्पी हैं? यस यस, चलो नीचे तो नीचे निकलते हैं और मिलते हैं गुंजी में जहाँ नाइट स्टे है। दोस्तों देखिए ठंड का प्रकोप, पानी भी जम गया पूरा। ये देखिए जम गया पूरा पानी, आइस हो गया, आइस वाटर का आइस हो गया है ये। देखते हैं अगर रास्ते में कहीं स्टे हो पाया, ठीक ठाक जगह मिली तो रुक भी सकते हैं क्योंकि यहाँ पर बर्फ़ काफ़ी पड़ गई है। तो सर लोगों ने सोचा कि अब बर्फ़ पड़ने में कल पर्वत भी दर्शन होना थोड़ा टफ पड़ रहा था क्योंकि ज़्यादा बर्फ़ पड़ जाती है तो आर्मी वाले जाने नहीं देंगे। तो इसलिए सर ने बोला कि डाउन हो जाते हैं। तो आधे कैलाश दर्शन करने के बाद हम हो चुके हैं डाउन। तो दोस्तों मिलते हैं जहाँ नाइट स्टे होगा, बट ये भी फाइनली डिसाइड नहीं हो पाया कि धारचूला या रास्ते में। अगर रास्ते में कोई मिल गई ऐसी जगह बढ़िया तो रास्ते में भी करना। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक वॉच करो क्योंकि वीडियो का एंड नहीं हुआ है। और रास्ते में यहाँ बर्फ़ पड़ रखी है, नीचे में अगर क्या पता बारिश में क्या है स्थिति परिस्थिति सर कुछ गाने